वेलकम दोस्तों, आज मैं आपको सिंपली बताऊंगा कि बर्ड कैसे बनाए। ऐसी बर्ड बनाने के लिए नंबरिंग आर्ट का प्रयोग करके हम बर्ड बना सकते हैं। सबसे पहले 2 नंबर लिखते हैं, उसके नीचे हम 4 नंबर लिखने के बाद बर्ड का बेसिक शेप दे देंगे। उस आइज और उसका फेस बनाने के बाद पैर बना लिए हैं, तो फाइनली हमारा बर्ड बन के तैयार है। और इसमें कलर कर देते हैं। तो दोस्तों, ये एकदम शॉर्ट तरीका है बर्ड बनाने का। अच्छा लगा है वीडियो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ऐसी आसान पेंटिंग बनाने के लिए चैनल को फॉलो करें।